आज के सूर्य दादा देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। और आज का ब्लॉग कंटिन्यू कर रहे हैं हर्षित भाई। तो आज है सोमवार, तो आज पापा हर्षित और मम्मी जा रहे हैं शीतला माता पे। और गाइस आज देखो क्या देखा, स्टील कॉइल मैंने रियल लाइफ में ये पहली बार देखा है। और ट्रेन पे बिल्कुल जो कितने सारे रखे हैं, इनमें टनों वजन होता है। और फिर गाड़ी में पेट्रोल डला है जो कि हमेशा करते हैं। और लोग आ गए लोग माता जी के दरबार में। चलो तो अभी चलते हैं और इधर आ जाते हैं, अलग ही सुकून मिलता है। चलो अभी प्रसाद वगैरह लेते हैं और फिर चलते हैं। यहाँ से शीतला माता सही दिखी नहीं थी तो मैंने यहाँ से दिखा दी, वो बैठी अपनी शीतला माता। और आज का ब्लॉग थोड़ा बहुत पापा ने भी बनाया। और आज तो बिल्कुल कड़कती हुई धूप निकली है, बिल्कुल तेज धूप। और आज अपनी गली में काम भी चल रहा है, मतलब छत डल रही है, तो आप लोग बड़ी एंजॉय करेंगे। लोग मैं भी आ गया स्कूल से, अब ब्लॉग कंटिन्यू करेगा तुम्हारा भाई। और ये ट्रैक्टर फंस गया तो बहुत देर में ये ट्रैक्टर निकला, लेकिन निकल तो गया कम से कम। फिर अपन लोग आए थोड़ा बहुत बाहर घूमने के लिए शाम के टाइम। और आज इतने दिनों बाद साइकिल चलाने आया हूँ, उसमें भी राज भाई ने ठोक दिया है, तो मरते मरते बच गए। और गाइस छत पे इतनी अच्छी हवा चल रही है अभी रात को, बोलिए राम राम।